एवरीवन एंड वेलकम बैक टू दिस वीडियो। आज अपन है केशरी पठान रेलवे स्टेशन पे एंड आज अपन देखने वाले हैं क्रॉसिंग्स। यप, जस्ट ट्रेन पासिंग बाय। मैं इधर बैठा हूँ एंड अपन सिर्फ क्रॉसिंग देखने वाले हैं इस वीडियो में, नथिंग एल्स। राजधानी, गरीब रथ, हाई स्पीड क्रॉसिंग्स, नथिंग एल्स, यू विल सी नथिंग एल्स। कुछ बड़बड़ नहीं, कुछ भी नहीं, जस्ट इतना ही देखने मिलने वाला है। एंड मैं अभी वेटिंग रूम में हूँ इसके, या वेटिंग रूम लिखा है, आई एम एट वेटिंग रूम। दिखाता हूँ मैं स्टेशन एंड उसका क्रॉसिंग्स देखना आप। मज़ा आएगा, एक्चुअली मज़ा आएगा और कुछ नहीं। फ्लैट बंद करती है।
अगस्त क्रांति तेजस राजधानी। कोई तो ट्रेन ओवरटेक कर रही है किसी ट्रेन को। और अपनी ट्रेन भी आ रही है।